हेलो दोस्तों, ये देखो मगरमच्छ आज वो बनाएगा कोयल। चलो मगरमच्छ कोयल बना कैसे कैसे बनाएगा। ये न्यूट्रल करना है मीटर को। अब इसके नंबर चलेंगे और कोयलें बनती रहेगी। ये देखो मीटर के भी नंबर चल रहे हैं। वॉशिंग मशीन स्पिन की मोटर के टन कोयल बनेगी। ये मगरमच्छ कितनी तेज बना रहा है कोयल। नाम ही मगरमच्छ है लेकिन काटता नहीं है मगरमच्छ। ये मगरमच्छ देखो बन गई कोयल। कितनी जल्दी कोयल बना दी मगरमच्छ ने। अब ये तार बांधेगा यहाँ पे। क्या करेगा मगरमच्छ? बांधना कैसे कोयल को? करा कैची काट दिया तार मगरमच्छ ने। अभी तार से पीछे बांधा मगरमच्छ। पीछे ना बांधेगा। तो मगरमच्छ कैसे बांधा है दिखा देते। ये मगरमच्छ ने तार बांधा। ये देखो मगरमच्छ, ये वाला मगरमच्छ है। काटता नहीं पर किसी को। बन गई कोयल मगरमच्छ। बन गई। ठीक है। जो निकाल दी ऐसे। ये कोयल होगी पूरी तैयार।